और माड़ी टोरियां हाँ इंज कड्डी यार हौसला भी कर दे रहता 2000 देते तो छड़ देते पुत्र कितना सुबह सोई है मैंने कितना सुबह सोई है मैंने चौथा पंजवा अंकल जाकरे तो मैच डाल मारा ए मैच डाल दे मैच डाल रहे खेल तक पिया दे ये माई कितना सुबह मैं अंदर बननी है हां सुबह तरिया सोई आ जड़ी हां तरिया सोई पता दिखता माशाल्लाह दोस्तों मज वेख चेक करनी पीछे मोड़ी जरा यार चाचा पुत्र मोड़ इन मन हाँ तिया सोई है हुन त्रिया सोई इंज लगदी पहले नु चिट्टी अख मुछ बग्गी पिछो चंगी चौड़ी अगों पतली कितना दूध करती रहती बनो बांध कमंडल है अच्छा कि थोड़ा घट होना हाँ तू बंद है ना फर्क कर मैं कोई बात नहीं तू कि मैं पैर को ना और बांध के नाक मार लेता कोई डर तो कहीं होगा ऊपर बंदा जा पड़े वो लगा कटी बात किन्नी महीने की कट्टी है हाँ हाँ दो किन्ने ते महीने की कट्टी है दो तीन महीने और मोड़ी पीछे माशाल्लाह क्या कट्टा केड़ा तेरे को फारी ना 1.5 महीना हो गया 1.5 महीने नहीं ये कट्टा ही है नहीं हां कट्टा आ गट्टी है ओ भी कट्टा है कट्टा आ गट्टी है ते घर दे झोटे किस दे हां जी घरों झोटे किस दे बाहर दे घर दे छोटा किथे बड़ा झोटा ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਦੇ ਮੰਗਵਾਂਗੇ ਇਹ मल्ले के हो जाता झूठा हैं फखर मल्ले के कोल फखर मल्ले का सही 1.5 महीने दे हैं आ का जो जी तीसरा सो सी दी आ कट्टा 1.5 मिनट वो कितना दूध आम रूटीन च माई करदी रहंदी केड़ी नहीं काली दे नाल जेडी बच्ची आज दोस्तों मजा खान लगे मिंचनाबाद का एरिया चंगी चंगी माशाल्लाह में छोटे रे आ छोटी मुड़ी अगे तेरा इन घुमाई वड़दा नहीं कुत्ता तेरा इन्हें अज मुँह कराई तेरा नवी तो नहीं हुई जल्दी हुई माशाल्लाह मज्जां तो वड्डी है अच्छा तीन थान चिल्लड़ है
ਜਮਾਂਦਰੂ हाँ जी जमांदरू सही है मूँह किवें आ झूठ पता कि मैं लेंदी आई ऐसा नहीं आई ऐसा ਇਹ ਕੱਟੀ आ ਕੱਟਾ बाहर दी बाकी सारी खा दी ਬਕਾ ਸਭ ਘਰ ਦਾ ਹੀ ਮਾਲ ये मोल लई है जिवें आ नहीं कट्टी ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਨਾ ਕਰਾ ਦੇਣਾ ਮੂੰਹ ਕਿਵੇਂ ਖੀਰੀ ਦੋਂਦੀ ਹੈ ਦੋਂਦੀ ਹੈ ਖੀਰੀ ਹੈ ਦੋਂਦੀ ਆ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਬਣੀ ਨੂੰ ਕਰਾਸ ਹੋਈ ਪਿੱਛੋਂ ਦੋਸਤ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿੰਨੀ ਉੱਚੀ ਹੈ ਅੱਗੋਂ ਨੀਵੀਂ ਹੈ ਚੰਗੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਝੋਟੀ ਬੂਰੀ ਮਾਈ ਕਿੰਨਾ ਦੁੱਧ ਕਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਪੁਰਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਕੇ ਟੋਟਲ अब 16 लीटर दुध कर दी रहन हाँ ऐस को एक अच्छा एक नवा सूआ है जी ये कितना दुध कर दिया टाइम माशा 20 लीटर कर दी रहती सही हाँ वाकई ये किन्ने सूए सूगी तीसरा हुण किन्ना दुध करदी फादर वड्डा हाँ हाल तो भी 6 किलो है फिर दोबारा गब्बन भी है सही है माशा नाल दी दी पहले ना ये कितनी देर तक कट्टा और लेवे ना दो तो 2.5-3 महीने दी कट्टी है ये केड़ी माई माशाल्लाह दुध पलाया भाई उन्होंने चंगे माशाल्लाह पले है जी अच्छा आ तीसरा सूई ते नाल दी जेडी खड़ी ओदी धी है हां दी धी ओ पहला सूआ सी ओ भी सू गई नाल बराबर इंदी जेड़ा दूसरे सूए वाली है ओ ऊपर रख ली तीसरी ऐस माई दी ए पहले सूए वाली आ दूसरे वाली तीसरे दा फल ओ कट्टा खड़ा है हां जी यही इन्हां दी नस्ल है सही है तीसरा सूआ सूई ते नाल ओदी पहले सूए वाली झोटी है सू गई उस तो बाद ये भी गब्बन है झोटी भी हां जी सही है ते ए जेडी मझ तेरी ए जेडी ए आम रूटीन च किन्ना दुध करदी रहिंदी इंदे और मेरा 6 हुन थोड़े दिन हो गए ते बनसी मैं हाँ 6 किलो चोया आज बच्चे बुला के हाँ जी बच्चे 6 लीटर ये 20 पहुंच जाता ले गया ज्यादा 20 में भी पहुंच जाते हाँ जी 20 लीटर कर जाते 17-18 लीटर कर 20 नहीं तो 17-18 लीटर कर देते ते बूरी जेडी ओ ना कर जांदी 17-18 लीटर हो गई भी ਤੁਹਾਡੇ ਆਮ ਸਾਮ ਤੇ ਪੱਠਿਆਂ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਉਹ ਲੈਂਦੇ ਆ ਦਿੱਤੀ ਨੇ अच्छा 4 लाख रुपया लाया मैं ऐस माई दा अच्छा ਅਸੀਂ ਆਖ ਨਹੀਂ 4 ਲੱਖ ਦੇ नहीं मेरे चाचे का 6 लाख लेना सही अच्छी देनी जो नहीं है मैं हुन देनी कि नहीं हां जी हुन देनी कि नहीं अगले सु शायद देवे ऐ कि नहीं ते ए माई दा ते आ माज आ बेच नहीं आ नहीं बेच क्यों ओए बेच लो हैं घर रखी एदा मुंह दा रंग कमा यार 40 प्लस मुछ बग्गी अखां चिट्टियां और कमा दरा निक्का निक्का सिंह कतरी कतरी माइन तो निकुड़ी का निशान है थान टेढ़ी वाला लग्या माइन माशाल्लाह फार्म एक चंगा नजर आया दोस्तों को विखाता उम्मीद करने का वीडियो आएगी दोस्तों वीडियो पसंद आती लाइक शेयर तो माशाल्लाह कमेंट एक अगली दिन में बेहतरीन वीडियो फिर हाजिर होंगे अल्लाह हाफ़िज़।